आसतु जाना गोदरेज वाशिंग मशीन टॉप लोड केमी व्यवहार करवा। ये अच्छे आप यूएन मॉडल 2022 आम या पावर दबा देलापर पावर बटन प्रेस करवा जो कि आम मेसिन मेसिन ऑन होगा। एवं आम प्रोग्राम सिलेक्ट करवा जो कौन प्रोग्राम देते अनुसार आम टाइमिंग दबा। देखो टाइमिंग सी आपे नहीं ये एक्टिव कले देखो अप डाउन स्लाइड ये सोकटा एक्टिव हो ना सेकेंड टाइम प्रेस कले सोकटा ये कटिज ये रेगुलर आप प्रोग्राम दे दीजिए ऑटो रेगुलर स्ट्रंग क्विक वाश स्पोर्ट्स वाश जेंटली वाश रिंस स्पिन यहाँ व्यवहार करें सुखाइवाई आप बाहर की सफा कर सुखाइवाई स्पिन लगे पारे। देखो ये प्रोग्राम आप चेंज करेंगे प्रोग्राम चेंज कले सी आप टाइमिंग देव देखो यहाँ है डिले आप चाइल्ड लॉक पड़े बोले 2 बटन को 3 सेकंड स्पेस कर रखा पड़ो। देखो ये पड़गला डिले घंटा पर स्टार्ट हो स्टार्ट मैंने स्टार्ट हेनी घंटा पर ही स्टार्ट हो ना यहाँ आपंकर वाटर लेवल आप सिलेक्शन करेंगे ना तो मेसीन आपे आपे नहीं पार। एवं आम किसी ना डिले टाइम पड़े ए स्टार्ट मारे आप देखो ये बुला ए पानी आप सेंसर जो दरकार से अनुसार नब करेंगे आप स्पिन प्रोग्राम में रखिए। देखो स्पिन रहा ये लिखी 12 मिनट आप कपड़ा सुखे दब किसी वेट करवा। देखो ये बुलवा स्टार्ट हो गला आप चलिए टाइम टेक देते मेसीन बंद होकर एयरपोर्ट देखिए आसवे एवं आप चल पारे। ये रखो आपंकर डिटर्जेंट वाश करा डिटर्जेंट आप पकड़ डिटर्जेंट पकड़े लिक्विड पकड़ जहाँ पकड़ा पकड़ व्यवहार करेंगे। गोदरेज टॉप लोड वाशिंग मशीन फिल्टर केमती सफा करवा देखा चाहूँ। देखो एमती खोलेंगे ये आप फिल्टरटा अच्छी आपको तलू दबिकी खोलिले खोलीज खोलिक आप सफा करेंगे सफा करके पुणी थे जमी खोली सेमती